कश्मीर की खूबसूरत वादी में टूनी चिड़िया और कूकी चिड़िया रहते थे। टूनी चिड़िया और कूकी चिड़िया के वालिदैन इस दुनिया से गुजर चुके थे। टूनी चिड़िया और कूकी चिड़िया दोनों बहनें थी। टूनी कूकी की बड़ी बहन थी। वालिदैन के गुजर जाने के बाद वो बहुत अकेली रह गई थी। टूनी और कूकी के वालिदैन जब तक थे तब तक तो उनके घर के हालात बहुत अच्छे थे, लेकिन उनके वालिदैन के गुजर जाने के बाद अब घर की पूरी जिम्मेदारी टूनी पर आ चुकी थी कि उसने घर का खर्च भी देखना है और बहन की तालीम भी। ये सब जिम्मेदारियां टूनी पर आ गई थी। टूनी अपनी बहन की वजह से भी परेशान थी और घर की वजह से भी। एक दिन टूनी और कुकी अपने घर के बाहर बैठकर बातें कर रही होती हैं कि अचानक ही टूनी को याद आता है। कुकी, तुम्हें तो पिज़्ज़ा बनाना आता है।